हेलो दोस्तों, तो हम यहाँ पर ईपीएफओ एसएससी से रिलेटेड बात करेंगे। तो हमारा सबसे बड़ा सस्पेंस में हम लोग कि हमारा रिजल्ट कब आएगा और रिजल्ट में इतनी देर क्यों हो रही है, और ये सब बात करेंगे। और बहुत सी चीज़ें जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है वो भी बात करेंगे। तो एक एक से सब हम बात करेंगे और रिजल्ट के बारे में भी बताएंगे, कब आ सकता है, कब संभावना है इसकी, और कट ऑफ। बाकी हमने कट ऑफ के बारे में आपको पिछले वीडियो में बता दिया था, आप जाके देख सकते हैं कितनी कट ऑफ अगर है तो आपको टाइपिंग की तैयारी करनी चाहिए। तो थोड़ा हम और भी चीज़ों में यहाँ पर बात करेंगे, फिर आपको हम रिजल्ट के बारे में बताते हैं। तो पहली बात तो हमारा ये जो यहाँ पर एग्ज़ाम का तरीका था, ये था कि हम लोग एक सेक्शन सबमिट करने के बाद ही दूसरे सेक्शन में जा सकते थे और रिवर्स नहीं आ सकते थे। तो इसकी वजह से हम लोगों ने टाइम ऊपर वाले सेक्शन में ज़्यादा ले लिया है ना। तो हमको बहुत से लोगों को जिनका काफ़ी अच्छा स्कोर है, लेकिन वो उन्होंने कंप्यूटर में अटैम्प्ट ही नहीं कर पाया। किसी ने अटैम्प्ट नहीं कर पाया, किसी ने बहुत कम अटैम्प्ट किए हैं, किसी ने 2-3 ही अटैम्प्ट किए थे, किसी ने 5-6 अटैम्प्ट किए हैं, तो उसमें कुछ गलत हो गए हैं। मतलब स्कोर कंप्यूटर का बहुत इसमें इस चारों सेक्शनों में बहुत अच्छा स्कोर होने के बाद भी हमारा कंप्यूटर में पूरा खेल बिगड़ गया। किसी के आप मान के चलिए, बहुत से लोगों ने बताया किसी के 2 नंबर बन रहे हैं, किसी के 4 नंबर आ रहे हैं, किसी के 6 नंबर आ रहे हैं, 40 नंबर में इतने इतने मार्क्स आ रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कंप्यूटर इसमें कितना हमारा गेम चेंजर रहेगा। क्योंकि आप लोगों ने एसएससी सीजीएल मेंस में देखा होगा कि कंप्यूटर ने क्या किया था, और कंप्यूटर ने पूरा गेम चेंज कर दिया था। समझ लीजिए कंप्यूटर बहुत ही इसमें अहम रोल निभाएगा। तो आप लोग देख लीजिए जिनका मान के चलिए, और इसमें साफ साफ कहा गया है हमारा, देखिए आप लोग देखिए, इसमें साफ साफ कहा गया है कि इफ़ द एग्जामिनेशन इज हर्ड इज मोर देन वन सेक्शन, द स्कोर अक्रॉस वेरियस सेक्शन विल बी equated following standard practice to adjust for slight different difficulty level for different test battery across section, है ना। और ये हमारा इसमें देखिए, पहले तो ये चीज़ नहीं, रुकिए 1 मिनट। हाँ, तो ये हमारा मतलब इसमें क्या है, सारे सेक्शनों की एक सेपरेट मतलब ये लोग कट ऑफ बनाएंगे इसमें, ठीक है। मतलब सारा जो हमारा फिक्स रहेगा, ऐसा नहीं कि आप मार्क्स लिया उसके बेस पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उसमें आपको सब सेक्शन की कट ऑफ पास करना ही होगा, ठीक है। और हमारे 110 टाइम्स कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, ये भी आप लोगों को नोटिस में दे दिया गया है, ठीक है। तो हमारा कंप्यूटर में पास होना भी ज़रूरी है। तो आप लोग देख लीजिए, और बाकी आप लोग को रिजल्ट के संबंध में बताएं। देखिए आपका रिजल्ट का आने का मतलब पूरा शुरू ही हो गया है, आज आना चाहिए, चाहे कल आ जाए चाहे परसों आ जाए, लेकिन रिजल्ट आ जाएगा। देखिए निश्चित कोई नहीं बता सकता, सभी संभावना ही बताएंगे आपको कि रिजल्ट कब आना है। क्योंकि जब तक कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आती तो कोई भी कुछ भी नहीं बता सकता ना आपको सही सही। तो इसलिए आप रिजल्ट के चक्कर में ना पड़कर मान के चलिए आपका रिजल्ट अब आपका हमारा देखिए हमारा 7 अक्टूबर तो हो ही गया है। अब हमारा मान के चलिए 10 के अंदर आ जाएगा रिजल्ट, ठीक है, जहाँ तक संभावना है इतना ज़्यादा लेट। और आपकी सबसे बड़ा मुद्दा आपकी टाइपिंग होना चाहिए, ठीक है। और टाइपिंग आप लोग कट ऑफ देख लीजिएगा, अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं तो आप लोग टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिएगा। और सबसे बड़ा मुद्दा टाइपिंग है, लोग टाइपिंग को हल्के में ले लेते हैं, जबकि टाइपिंग और रेस इन दोनों में छूट नहीं मिलती। तो अगर आप इसमें 35 वर्ड पर मिनट नहीं निकाल पाए तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है। तो चाहे आपको अभी रिजल्ट आए ना चाहे, टाइपिंग स्टार्ट कर देना चाहिए। और आपको बता दूं, इसकी टाइपिंग में बहुत ज़्यादा समय आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी एनटीए जितनी भी, ये भी एनटीए नहीं, ये तो आईबीपीएस करा रहा है, आईबीपीएस नहीं नहीं, ये भी एनटीए नहीं कराया। तो अभी भी जितने ही हमारे एनटीए ने एग्ज़ाम कराए हैं उसमें क्या था, सारे एग्ज़ामों में ये देखिए हमारे एनटीए एग्ज़ाम करा रहा है। तो जितने भी एनटीए ने एग्ज़ाम कराए हैं ना, अभी मान के चलिए, आपने आपको इग्नू का एग्जांपल, इग्नू जेएनयू एआईसीटी, इनकी टाइपिंग मान के 31 अगस्त को रिजल्ट आया था और 18-19 तारीख को इन्होंने टाइपिंग संपन्न करा ली थी। और बता दें आपको टाइपिंग कितनी मांगी गई थी,
पता ही होगा कुछ लोगों का कि टाइपिंग 40 इंग्लिश मांगी गई थी और 35 हिंदी, जो कि आप जानते हो कितना टफ होगा, ठीक है। और इसमें तो 35 है, तो आप लोग अपनी टाइपिंग पर फोकस करिए और ये सब रिजल्ट के चक्कर में ना पड़ के टाइपिंग पर फोकस करिए, क्योंकि रिजल्ट आपका, और शायद ऐसा भी हो सकता है कि अक्टूबर में आपकी टाइपिंग भी ख़त्म हो जाए, टाइपिंग करवा ली जाए अक्टूबर के अंदर ही। तो टाइपिंग आपकी स्पीड जिसने स्टार्ट नहीं किया है तो उसके लिए बहुत मुसीबत आ जाएगी, और जिसका है तो वो प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। तो क्योंकि हमारा रिजल्ट कभी भी आ सकता है, हमारे बहुत ज़्यादा समय हो गया है और इतने उसके स्टेनो के हिसाब से हमने काउंट किया था, तो अभी तक रिजल्ट आ जाना चाहिए। तो शायद ये लोग ऐसा भी कर सकते हैं, स्टेनो और एसएससी की एक साथ टाइपिंग लगाने की वो सोच रहे हों, जैसे कि हमारा इग्नू जेएनयू और हमारा उसका तीनों का एक दिन ही लगा दिया था, ठीक है, टाइपिंग। तो आप लोग देख लीजिएगा। बाकी इस समय मेरे हिसाब से आपको टाइपिंग में ज़्यादा फोकस करना चाहिए, क्योंकि रिजल्ट तो आपका मान के चलिए 10 तारीख के अंदर आ ही जाएगा। तो बाकी, और अगर किसी को टाइपिंग के बारे में जानकारी चाहिए कि किस में टाइपिंग करें, कैसे टाइपिंग तैयार करें, तो वो हमको कमेंट में कमेंट कर सकता है। उससे रिलेटेड भी हम वीडियो बना लेंगे कि हमें टाइपिंग किससे तैयार करें, और आपको अगर मेरे पास लिंक उपलब्ध होगा तो आपको लिंक भी शेयर कर दूंगा टाइपिंग सॉफ्टवेयर का, या ठीक है, टाइपिंग किस में करें अच्छे से, तो आप कमेंट में बताइएगा उसके लिए सेपरेट। लेकिन आप लोग सभी लोग टाइपिंग करिए, क्योंकि टाइपिंग आपको कभी ना कभी काम आएगी। तो आप लोग टाइपिंग पर ध्यान दीजिए। मेरे हिसाब से अभी रिजल्ट जब आना होगा तो आ ही जाएगा, ठीक है। सभी लोग एक्सपेक्टेड ही बताया आपको, बाकी जाके अपनी कट ऑफ देख लीजिए कितनी जा सकती है, और थोड़ी बहुत कम ज़्यादा हो तो भी तैयारी करते रहिए, क्योंकि इसमें 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन था, तो इससे एक्यूरेसी थोड़ा गड़बड़ हो गई किसी की तो बहुत ज़्यादा, मतलब हमारे माइनस में बहुत ज़्यादा मार्क्स चले जाते हैं, तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई नहीं जाएगी। तो ठीक है, तो आप लोग अपना टाइपिंग पर ध्यान दीजिए। थैंक यू।